क्या बोला तूने? तो चलिए बताते हैं, आज मेरे यहाँ बहुत ज्यादा बारिश हो रही थी और मेरे घर के पास से 24,000 वोल्ट का तार गया हुआ है। इसीलिए पेड़ को काटने के लिए बिजली ऑफिस से अंकल जी लोग आ गए और बोले कि पेड़ की डार काट। तभी सभी लोग पेड़ काटना शुरू कर दिए थे। तभी एक भैया गिर गए थे पेड़ और मैंने भी पेड़ की डार को टुकड़ों में विभाजित कर रहा था। फिर मैंने पेड़ की डार के पत्ता को काट कर बकरी दे रहा था। काफी टाइम लग रहा था काटने में। इसके बाद पेड़ की डार को कट कर लिया और उठाकर घर में रख के दिया। मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है।